दोस्तों, फ़खर जमान से पूछा गया कि आखिरकार आपने ग्राउंड्समैन की हेल्प क्या की। जैसा कि आपको पता होगा कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का यहाँ पर सुपर 4 का मैच चल रहा है 10 तारीख को। तो वहीं पर रेन आ गई। उसके बाद में ये देखा जाता है कि फ़खर जमान जो है वो हेल्प करते हुए नजर आते हैं। वो जो शीट है ग्राउंड को कवर करने के लिए वो खुद से ही खींचते हुए नजर आते हैं। इसी बात पर फ़खर जमान ने कहा है कि हम सारे जो हैं वो एक हैं, और अगर मैं किसी की मदद करता हूं तो इससे मैं छोटा नहीं हो जाऊंगा, क्योंकि जो ग्राउंड्समैन होते हैं वो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर वो है तो हम हैं, अगर वो नहीं है तो शायद हम क्रिकेट भी ना खेल पाएं। दोस्तों, थॉट के ऊपर आप क्या कहना चाहोगे फ़खर जमान के?